अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शहर तो सब मैंने अजमल टीवी हासिलपुर। आज फिर मैं से जोड़ा लाया, जोड़ा बड़ा कमाल का माशाल्लाह लाया, टॉप दिया बकरियां लैके आया। हकीकत एक बकरी की कीमत है, दोनों एक बकरी की कीमत है, दो बकरियां देसा ते बकरियां ऐसी देसा कि कमाल दियाँ, फुल साइज लंबाई कलर क्वालिटी वालियां। जनाब पहले नंबर पर बकरी चेक करो, 6 दंद 4.5 महीने की गब्बन, फुल साइज लंबाई कलर क्वालिटी बहुत कमाल दी, कलर बड़ा प्यारा जनाब, चिट्टे ताल दी। हकीकत एक महीने बाद ही बकरियां ले सकते 2-2 लाख दे बकरियां जनाब इस तरह लफ्ज़ एक महीने बाद। आज इन्होंने रेट को नहीं फरीद सौदे ने जनाब। बाकी बकरी बड़ी कमाल दी माशाल्लाह, फुल साइज लंबाई कलर क्वालिटी चंगी, नक नकोड़ा माशाल्लाह चंगा, बैग चपटे सिंग और मुंह 6 दांत जनाब। मुंह तो पट के तसली ना चेक करा देना माशाल्लाह। दुआ सुआ सूदी पई है, 15-20 दिन जनाब टाइम लेंदे सिर्फ सून नू। बाकी कमाल दी शौक वाली कलर क्वालिटी वाली माशाल्लाह बकरी है, फुल साइज चिट्टे ताल दी। पहला नंबर जनाब बकरी चेक करो माशाल्लाह, बहुत ही कमाल का जानवर चेक कराया भाइयों ने जनाब। दूसरे नंबर से माशाल्लाह ए पठ है गई, पहला सुआ सोंदी पई है, मुंह 4 दांत है, फुल साइज है, लंबाई कलर क्वालिटी माशाल्लाह कमाल दा, तोते नक पाटे तोते नक। यकीन मनो आज इन्हों का रेट कोई नहीं, मुफ्त है भैया, कोई इन्हों का रेट कोई नहीं। हकीकत जिस तरह के जानवर हैं, एक महीना पहले लवो तो जनाब तो ये बकरियां 1.5-2 लाख दे लभना, एक महीना बाद भी ले सो दिन चला ये बकरियां तो 1.5-2 लाख दे लभसी एक बकरी। बाकी माशाल्लाह ताल चेक करो, खट्टा मक्खी चीना, बरीक कलर बिल्कुल बरीक पशामे च माशाल्लाह। पहले पार्ट पहला सुआ सुंदी पई है, 4 महीना दी है जनाब। हवाना चेक करो बड़ा प्यारा बना रही है, एक महीना टाइम लेंदी है। बाकी नक नकौड़ा बड़ा कमाल दा, बंद मत्थे च जालर चंगी, कान लंबे चौड़े, प्योर मक्खी चीनी देसी नस्ल माशाल्लाह ते दंदू चौगी तसली ना ब्राह्मण चेक करो, 4 दांत तसली ना ब्रेक मार के चेक करो, चौगी पाटे पहला सुआ माशाल्लाह सुंदी पई है। बाकी जनाब कीमत की गल की जाए तो 1.5 लाख दिया दोवें बकरियां दे 75-75 हज़ार दिया बकरियां। हकीकत आज मुफ्त है, कोई इन्हों रेट को नहीं, फुल साइज बकरियां कमाल दिया शौक वाले। नंबर स्क्रीन नजर आ रही है, इससे राब्ता करके खरीद सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।